तो हाँ फ्रेंड, जब आप लोग सुने गाना उसका रिंगटोन डाउनलोड करना चाहते हैं या पुष्पा मूवी का और रिंगटोन डाउनलोड करना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा देखिए, क्योंकि आज बताएंगे आप लोग को पुष्पा मूवी का और रिंगटोन आप लोग कैसे डाउनलोड कर सकते हैं, वो भी 1 क्लिक के साथ। क्योंकि आप लोग यूट्यूब से डाउनलोड करते होंगे या इंस्टाग्राम से डाउनलोड करते हैं, लेकिन नहीं, आज हम आप लोगों को न्यू ट्रिक बताएंगे आप लोग पुष्पा मूवी का रिंगटोन कैसे डाउनलोड कर सकते हो। इसलिए चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले अभी तो वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए। अभी तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को जरूर ऑल कर दीजिए। इससे जो भी न्यू वीडियो छोड़ेंगे सबसे पहले आप लोग देख पाएंगे। अभी तो वीडियो को शेयर नहीं किया तो वीडियो को शेयर कर दिया आप लोग फ्रेंड के पास, वो भी पुष्पा मूवी का रिंगटोन डाउनलोड कर पाएंगे। अभी तो इंस्टाग्राम फॉलो नहीं किया तो जाइए इंस्टाग्राम फॉलो कीजिए, वहाँ भी छोटा नोटिफिकेशन देखने को मिलता रहता है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो हाँ फ्रेंड्स, बताएंगे आप लोग को कि पुष्पा मूवी आप लोग देखने अभी तो आप लोग अभी देखे नहीं होंगे, लेकिन उसका गाना सुनेंगे, उसका ट्रेलर सुने होंगे और उसका गाना बहुत वायरल हो रहा है। उसका आप लोग रिंगटोन लगाना चाहते हैं, लेकिन आप लोग जो रिंगटोन लगाने के लिए आप लोग डाउनलोड करने जाते हैं तो यूट्यूब से डाउनलोड करते हैं, तो यूट्यूब से वीडियो भी डाउनलोड होता है, ऑडियो भी डाउनलोड होता है। लेकिन आज आप लोग बताएंगे आप लोग रिंगटोन, आप लोग ओनली आप लोग पुष्पा का ओल्ड रिंगटोन, आप लोग पुष्पा मूवी का और रिंगटोन आप लोग कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो उसके लिए आप लोग कुछ नहीं करना, आप लोग क्रोम ब्राउज़र को ओपन करना पड़ेगा। क्रोम ब्राउज़र को ओपन करने के बाद आप लोग को एक यहाँ पर इस तरह का कुछ आ जाता है, पेज आता है, उसके बाद आप लोग सर्च बार देखने को मिलता है। सर्च पर आपको लिखना पड़ेगा पुष्पा मूवी और रिंगटोन। आप लोग जैसे लिखिएगा, लिखने के बाद ये लिखिएगा, लिखने के बाद आप लोग को सर्च कर दीजिएगा। सर्च करने के बाद आप लोग जो पहला ऑप्शन आएगा, पहला ऑप्शन जो आएगा, पहला ऑप्शन पर आप लोग क्लिक कर दीजिए। पहला ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आप लोग को यहाँ पर कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको सामने खुल के आ जाएगा, न्यू पेज। तो न्यू पेज में आप लोग सभी रिंगटोन आपको देखने को मिल जाए, जो भी रिंगटोन सुनना चाहते हैं। देखिए 1 2 3 4 5 मतलब जितना भी मूवी में जो भी मूवी में गाना है, सभी मूवी का यहाँ पे आपको रिंगटोन देखने को मिल जाएगा। जो भी रिंगटोन पसंद है वो रिंगटोन आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं, जो भी रिंगटोन। तो सबसे अभी जो चल रहा है आप लोग अभी रिंगटोन वायरल, जैसे आप लोग सुने होंगे मेरा शुरुआती वीडियो चालू होते समय आप लोग सुने होंगे वो गाना, तो वो गाना आप लोग सभी आप लोग डाउनलोड करना चाहते हैं। तो जैसे ये गाना हमको पसंद आ गया, हमें डाउनलोड करना है, तो यहाँ पर देखिए ये गाना, जैसे अभी ये गाना हमको पसंद आ गया, ये गाना हमको डाउनलोड करना है। तो गाना आप लोग यहाँ पर जो है सुन भी सकते हैं। यहाँ से आप लोग गाना जो सुन भी सकते, गाना चलाएंगे तो कॉपीराइट आ जाएगा, ज़्यादा चलाएंगे तो यहाँ से आप लोग सुन भी सकते हैं। सुनने के बाद अगर पसंद आ गया तो थ्री डॉट दिख रहा है, थ्री डॉट पर क्लिक कीजिएगा, तो उसके बाद छोड़ दीजिएगा। थ्री डॉट ऊपर में जो डाउनलोड दिख रहा है आप लोग को डाउनलोड पे क्लिक कीजिएगा। डाउनलोड पे क्लिक करने के बाद आप लोगों के सामने एक न्यू पेज आप लोगों के सामने ओपन हो जाएगा। तो न्यू पेज आप लोग नीचे स्किप कीजिएगा। नीचे स्किप करने के बाद आप लोग को यहाँ नीचे देखिए आप लोग देखने को मिल जाएगा रिंगटोन डाउनलोड। इस पर आप लोग क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद आप लोग को इस तरह का आता है इंटरफेस, तो क्लोज कर दीजिए, नहीं तो डाटा आप लोग डाउनलोड होना चालू। देखिए नीचे मेरा देखिए डाउनलोड हो चुका है। तो चलिए हम आप लोग दिखाते हैं, यहाँ पर मेरा देखिए गाना जो है चालू हो चुका है। यहाँ पर हम क्लिक करते हैं, देखिए मेरा रिंगटोन जो है डाउनलोड हो चुका है। यहाँ से सुन सकते हैं, उसको सेट कर रिंगटोन कर सकते हैं आप लोग। फाइल में डायरेक्ट आप लोग जो है मेमोरी में सेव हो जाएगा, गैलरी में सेव हो जाएगा। वहाँ से आप लोग जो कहीं भी शेयर भी कर सकते हैं, सेट भी कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम कोई दिक्कत नहीं है। तो इस तरह का आप लोग जो है रिंगटोन डाउनलोड कर सकते हैं, पुष्पा मूवी का और रिंगटोन आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। तो अगर छोटा सा वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए आज के टाइम मिलते हैं नए वीडियो के साथ। जय हिंद।